किशनपुर जंगल की बात है। टुनी चिड़िया जंगल में अपने भाई बंटी कबूतर के साथ रहा करती थी। उनके माँ बाप का एक सड़क हादसे में देहांत हो गया था। टुनी चिड़िया जंगल में फल बेचा करती थी और अपना घर चलाती थी। उसका भाई बंटी कबूतर छोटा था, लेकिन वो भी जंगल से लकड़ियाँ लाकर बेचा करता था। माँ बाप न होने के कारण दोनों अनाथ थे, लेकिन अपनी जिंदगी में खुश थे। उनकी जिंदगी अच्छे से गुजर रही थी, लेकिन एक दिन के बाद उनकी पूरी जिंदगी पलट गई। जंगल में अचानक जोरदार बारिश चालू हो गई। बंटी, आज अचानक इतनी जोरदार बारिश क्यों हो रही है? पता नहीं, अपना घर बहुत पुराना है, बारिश के कारण इसे कुछ हो न जाए। कुछ नहीं होगा दीदी हमारे घर को, तुम शुभ शुभ बोलो। हाँ, मैं जानता हूँ कि इस तेज बारिश में कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम हिम्मत नहीं हारेंगे। ये घर ही हमारे माँ बाबा की आखिरी निशानी है। हाँ बंटी, तुम इतने छोटे हो लेकिन इतने समझदार हो गए हो कि मुझे पता ही नहीं चला। हाँ मेरे भाई, ये हमारे माँ बाबा की आखिरी निशानी है, इसे कुछ नहीं होना चाहिए। बारिश तेज होने के कारण उनका घर बह गया और दोनों बहुत रोने लगे। बंटी, ये सब क्या हो गया? हम अब कहाँ रहेंगे, क्या करेंगे? हाँ दीदी, हमारा घर बह गया। ये बारिश इतनी तेज क्यों हो रही है? अब हम कहाँ रहेंगे दीदी? तुम रो मत बंटी, हम कुछ ना कुछ रास्ता जरूर निकालेंगे, लेकिन अभी बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। हे भगवान, हमारी मदद करो। और कितना बुरा करोगे हमारे साथ? पहले ही हमारे ऊपर से माँ बाप का साया छीन लिया और अब ये घर भी। हाँ भगवान जी, हमारी मदद करो। हम ऐसे बारिश में भीगते रहे तो हम बीमार हो जाएंगे। वो दोनों भगवान से प्रार्थना कर ही रहे थे कि जैसे उनकी प्रार्थना भगवान ने सुन ली हो। अचानक उनका घर उनके सामने वापस आ गया और वही जो बह गया था वही घर उनके पास आ गया। अरे बंटी, वो देख हमारा घर। ये चमत्कार कैसे हुआ? और देखो, हमारा घर वापस मिल गया हमें। हाँ दीदी, लेकिन ये कैसे हुआ? मुझे लगता है भगवान ने हमारी प्रार्थना सुन ली होगी, तभी अचानक हमारा घर हमें मिल गया। ऐसा चमत्कार भगवान ही कर सकते हैं। वो घर कोई ऐसा वैसा नहीं था, वो एक जादुई घर था और बोलने वाला भी था। बच्चों, तुम दोनों डरो मत। अब से तुम दोनों भाई बहन इसी घर में रहोगे, यानी कि मुझ में। तुमको मैं कुछ भी नहीं होने दूंगा। ऐसा समझो कि तुम्हारे माँ बाबा ने तुम्हें यहाँ वापस भेजा है। वो दोनों तुम्हें स्वर्ग से देख रहे थे और तुम्हारी तकलीफ की वजह से ही मैं यहाँ आया हूँ। आओ, जल्दी से अंदर आओ। देखो मैं कितना मजेदार हूँ। बारिश में इतना भीगोगे तो बीमार हो जाओगे। हाँ हाँ, हम अभी आते हैं। फिर क्या था, वो दोनों भाई बहन घर के अंदर चले गए। अरे वाह दीदी, ये घर तो अंदर से बहुत खूबसूरत लग रहा है। और तो और ये घर हमसे बातें भी करता है। हाँ बंटी, कितनी मजेदार बात है ना? टूनी दीदी, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है। भूख तो मुझे भी लगी है बंटी, लेकिन खाने के लिए तो कुछ भी नहीं है ना हमारे पास। आम भी नहीं है। टूनी के आम बोलते ही वहाँ आम आ गया। अरे, ये आम कहाँ से आया? चमत्कार हो गया है दीदी, ये घर ने किया है। तुमने अभी कहा था ना आम, देखो मैंने भी कहा तो आ गया। मुझे दाना चाहिए। टूनी के दाना बोलने पर वहाँ पर दाने भी आ गए। हाँ बंटी, अब तो मुझे भी लग रहा है कि ये जादू घर ही कर रहा है। हाँ टूनी दीदी, ये जादुई घर है। हाँ बंटी, ये बारिश के कारण हमें ये जादुई घर मिला है, एक अच्छा दोस्त। बारिश ने उनकी जिंदगी एकदम से पलट गई। वो दोनों का जीवन अच्छे से गुजरने लगा। वो दोनों बहुत खुश रहने लगे। तो बच्चों, कैसे हो? अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक जरूर करो और ऐसी कहानी देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।